ढोंगी बाबा को कांटा चुभ रहा था, इसलिए ये कांटे को ही स्प्रिंग बना दिया। अब मैं सो रहा हूँ। ये साला फरारी पर बिल्ले रख दिया और फिर आजा। इस शहर का सारा आदमी पहिए पर ज्यादा विश्वास करता है, इसलिए ये कुत्ता पहिए पर जूता लगा दिया। बाप रे। घर। यहाँ पर तो दोनों बच्चा सीशॉक पर झूला झूलते झूलते जाता है और ये बच्चा खेलते खेलते जाता है। ये कुत्ता तो गोल्फ गेम का ही गाड़ी बना दिया और गाड़ी को पार्क कर दिया। कुत्ता जिम करते करते जाने लगी। इस बार कुत्ता झूला का गाड़ी बना दिया और इसका आविष्कार पूरा भारत पर फेमस हो गया। मैं बाबा टिल्लू।